इस वीडियो के माध्यम से मैं उन लोगों तक अपनी बात पहुंचाना चाहती हूं जो लोग बहुत ही रेगुलर बेसिस पे अपने जॉइंट्स को क्रैक करते हैं, पॉपिंग करते हैं। अगर वो ऐसा करते हैं तो आज से ही उनको ये प्रैक्टिस बंद कर देनी चाहिए, बिकॉज इसके बहुत सारे साइड इफेक्ट्स हैं, जैसे कि आपके हाथों में सूजन आ जाना, मसल स्ट्रेंथ जो है वो धीरे धीरे रिड्यूस होने लगती है अगर आप रेगुलर बेसिस पे ये प्रैक्टिस कर रहे हैं। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपके जॉइंट्स हाइपर मोबिलिटी में चले जाते हैं एंड डिसलोकेशन के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। जॉइंट के एंड सॉफ्ट टिश्यूज के वेयर एंड टियर के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। सो स्टॉप डूइंग दिस प्रैक्टिस राइट